हाय, मैं हूं प्रीतेश, मैं हूं आपका किचन दोस्त और आज हम टेस्ट करने वाले हैं व्हर्लपूल का जेट क्रिस्प माइक्रोवेव ओवन। इस जेट क्रिस्प माइक्रोवेव में है एक पेटेंटेड 3D क्रिस्प टेक्नोलॉजी और ये एक यूनिक क्रिस्प पैन जिससे खाना बनता है क्रिस्प और टेस्टी और उसके साथ हेल्दी भी। हेल्दी क्यों? क्योंकि इसकी वजह से खाने में यूज होता है कम से कम 50% लेस ऑयल, जिसकी वजह से खाना बनता है हेल्दी आपके लिए। तो आइए कुछ डिलिशियस खाना बनाते हैं इस जेट क्रिस्प माइक्रोवेव ओवन के साथ। फ्रेंच फ्राइज हम सबको पसंद है, खासकर बच्चों को, पर फ्रेंच फ्राइज होते हैं डीप फ्राइड, इसलिए होते हैं अनहेल्दी। अगर मैं आपको कहूं कि आप यही फ्रेंच फ्राइज सिर्फ 5 ml ऑयल में बना सकते हैं तो क्या आप मेरी बात मानेंगे? नहीं ना। पर व्हर्लपूल जेट क्रिस्प माइक्रोवेव ओवन में आप बना सकते हैं वही फ्रेंच फ्राइज एकदम क्रिस्प सिर्फ 5 ml ऑयल में। तो इस फ्रेंच फ्राइज की रेसिपी आज हम बनाएंगे इस माइक्रोवेव में और इसके लिए हमें इंग्रेडिएंट्स चाहिए। वो है फ्रेंच फ्राइज फ्रोजन वाले, थोड़ा सा तेल और थोड़ी सी सीजनिंग। तो आइए फ्रेंच फ्राइज बनाने से पहले हम अपने व्हर्लपूल जेट क्रिस्प माइक्रोवेव को प्री हीट कर लेते हैं। तो हम सबसे पहले यहाँ पे क्रिस्प बटन दबा के इस जॉग डायल को घुमा के इसका टाइमर सेट कर लेते हैं 5 मिनट और यहाँ पे प्ले बटन यानी स्टार्ट बटन दबाते हैं। और अब प्री हीटिंग शुरू। जब ये माइक्रोवेव प्री हीट हो रहा है तब हम शुरुआत करते हैं अपनी प्रेपरेशन की। इसके लिए चाहिए हमें एक ब्रश और थोड़ा सा ऑयल। इस ब्रश को ऑयल में डुबाया हल्का सा और इसको प्लेट पे स्प्रेड कर दिया। अब लेते हैं फ्रेंच फ्राइज, तो इसे स्प्रेड करते हैं पैन पे इवनली। हमारे फ्रेंच फ्राइज पैन पे हैं और इसको एक लगाते हैं हल्का सा ऑयल का कोट। बस इतना ही तेल लगेगा। तो अभी हमारा माइक्रोवेव प्री हीट हो गया है। अब हम डालेंगे इस फ्रेंच फ्राइज को माइक्रोवेव में, पर डालने से पहले एक छोटी बात, हम करेंगे हल्की सी सीजनिंग। तो थोड़ा सीजनिंग यहां पे स्प्रेड कर दें और इस हैंडल के साथ ध्यान से इस क्रिस्प पैन को अब हम टाइमर लगाएंगे 3 मिनट का। तो 3 मिनट के बाद हम इस क्रिस्प पैन को बाहर निकालेंगे, फ्राइज को हल्का सा टॉस करेंगे और एक और बार कुक करेंगे 3 मिनट के लिए। तो अब एक तरफ ये फ्रेंच फ्राइज बन चुके हैं, हम इसे बाहर निकालेंगे, टॉस करेंगे और 3 मिनट के लिए वापस अंदर। एक स्पैचुला लेके इसको हल्के से टॉस कर लीजिए। तो आप देख सकते हैं कि एक तरफ तो ब्राउनिंग हो चुकी है, अब दूसरी तरफ भी ब्राउनिंग करनी है, तो इसको लगेंगे लगभग 3 मिनट। हमने इसे टॉस कर दिया है और अब हम डालेंगे इसे माइक्रोवेव में 3 मिनट के लिए क्रिस्प फंक्शन पे। तो आइए हमारे फ्रेंच फ्राइज रेडी हैं, इसे निकालते हैं और सर्व करते हैं एक अच्छे से कोन में। लेते हैं ये हैंडल। वाव, नाइस ब्राउनिंग। तो बस इसको यहां रखते हैं, थोड़ा ठंडा करते हैं और फिर एक मजेदार कोन में इसे सर्व करते हैं।
तो बस इसको भर देते हैं और हमारी हेल्दी टेस्टी क्रिस्प